हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल। और मेरा नाम है रशिका। क्या आपके बच्चों को भी कफ कोल्ड की प्रॉब्लम हो गई है? तो अगर आपके बच्चों को इस टाइप की कोई भी प्रॉब्लम है तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक होम रेमेडी। ये हमारा घरेलू उपचार है जो बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है बच्चों के कफ और कोल्ड को दूर करने के लिए, क्योंकि ये हमारे पेरेंट्स ने भी हमारे ऊपर अप्लाई किया और मैं भी अपने बेबी को जब भी उसे कफ और कोल्ड होता है तो ये होम रेमेडी ज़रूर अप्लाई करती हूँ और मुझे हमेशा 100% रिलीफ मिला है कफ और कोल्ड से। सबसे पहले अपन बात करते हैं कि ये होम रेमेडी क्या है। ये बेसिकली एक सरसों का ऑयल है। इस सरसों का ऑयल हमें बनाना है 2-3 इंग्रेडिएंट्स को मिला के। जैसे कि हम इसमें यूज़ करेंगे लहसुन का, मेथी दाना का और अजवाइन का। इन तीनों चीज़ों को हमें करेक्ट रेशियो में मिलाना है और इसे हमें बनाना है। ये जो सरसों का तेल हम बना के तैयार करेंगे उसे हमें अप्लाई करना है बच्चे के चेस्ट वाले एरिया में, बैक पोर्शन में, हथेली में, दोनों हाथों की, पैर की हथेली में अप्लाई करना है। और ये जो फ्रंट का तालू होता है उसमें हमें बच्चों को लगाना है जब भी बच्चे को सर्दी हो। उस टाइम पे लगाने के बाद हमें बच्चे को हवा में लेकर नहीं जाना। आप बच्चों को अगर पैर के तालू में लगाते हो तो उन्हें शॉक्स पहना दीजिए, हाथ में लगाते हो तो उन्हें मिटन्स पहना दीजिए और फिर कवर करके बच्चे को सुला देना है। क्योंकि ये जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, सरसों का तेल, लहसुन, अजवाइन, सारी चीज़ें गर्म होती हैं तासीर में और वो बच्चे की बॉडी को गर्मी प्रोवाइड करती हैं, जिसके कारण जो भी कफ या जो भी बलगम जमा होता है बच्चे के गले में या कहीं पे भी, वो नोज़ी के फॉर्म में या फिर पॉटी में निकल जाता है और बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है। तो अगर बच्चे को सर्दी खांसी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर अगर सर्दी की इनिशियल स्टेज है तो भी आप बच्चे को अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि ये सरसों का तेल हमें कैसे बनाना है। तो आइए वीडियो देखते हैं कि सरसों का तेल कैसे बनाना है। सरसों का ऑयल बनाने के लिए हमें चाहिए है सबसे पहले सरसों का तेल। तो यहाँ पे मैंने 100 ml तेल लिया है। उसके बाद हमें चाहिए है अजवाइन। तो यहाँ लगभग मैंने एक छोटा चम्मच अजवाइन का लिया है और जो चम्मच मैंने यूज़ किया है वो इस साइज़ की है। तो ये छोटा चम्मच अजवाइन का लिया है। उसके बाद मैंने 8-10 कली लहसुन को छील के काट लिया है और एक छोटा चम्मच मेथी दाना का लिया है। चम्मच की साइज़ वही है जो अजवाइन के लिए लिए है, यानी इस चम्मच की साइज़ का मैंने अजवाइन और मेथी दाना लिया है। अब अपन देखते हैं कि हम सरसों का तेल कैसे बनाएंगे। तो सरसों का तेल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक तड़का पैन लेंगे और यहाँ पे मैंने गैस ऑन की। उसके बाद मैं यहाँ सबसे पहले इसमें सरसों का तेल डालूंगी। 1 कटोरी यानी 100 ml ऑयल लिया था मैंने, तो पूरा ऑयल इसमें डालेंगे। ऑयल डालने के बाद थोड़ा सा हमें गरम करना है ऑयल को, तो मैंने यहाँ पे फ्लेम थोड़ा सा तेज कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन। तो यहाँ पे जो लहसुन की कली मैंने ली थी वो हम ऐड करेंगे। उसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें मेथी दाना और उसके बाद मैं ऐड करूँगी अजवाइन। तो यहाँ पूरी अजवाइन जितनी मैंने ली थी उतनी मैं ऐड करूँगी और सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है अच्छे से। और जैसे जैसे तेल गर्म होगा ये सारी चीज़ें भुंजती जाएंगी इसमें और इनका जो भी सत है वो निकल के तेल पे मिक्स हो जाएगा। लहसुन, मेथी दाना और अजवाइन तीनों की तासीर गर्म होती है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है सर्दी के लिए। तो देखिए यहाँ पे लहसुन जो है वो धीरे धीरे ये सारी चीज़ें पकने लगी हैं और तेल गरम हो गया है। हमें इन्हें हल्का सा लहसुन गुलाबी होने तक भूंजना है, क्योंकि ज़्यादा हमें इसको डार्क नहीं करना है लहसुन को। धीरे धीरे आप इसे चलाते रहिए। ये देखिए लहसुन की कली जो है वो गुलाबी सी हो रही हैं। बस अब हम इसे बंद कर देंगे गैस को। हमें लहसुन को जलाना नहीं है, केवल इसको गुलाबी होने तक ही पकाना था। अब ये देखिए तेल गर्म होने के कारण ऑटोमेटिक ये लहसुन जो है वो और भुन जाएगा तेल में और मेथी दाने का कलर भी चेंज हो गया है, अजवाइन का कलर भी चेंज हो गया है यहाँ पे। अब जब ये तेल थोड़ा ठंडा हो जाए तो उसके बाद इसको हमें एक छन्नी से छान के कंटेनर में फिल करना है। ये देखिए जो तेल हमने बनाया था वो अब ठंडा हो गया है
तो इस ठंडे तेल को हमें एक कांच के बॉटल में छान के भर लेना है। तो यहाँ पे मैंने स्टील की छन्नी ली है, स्टील की छन्नी से आप इसको छान लीजिए। तो जो भी अजवाइन है, लहसुन है और मेथी दाना है, उसका सत हमारा निकल आएगा तेल में। इस तरह से हम इसको छान लेंगे और थोड़ा सा प्रेस करेंगे। ये जो आपके कांच का कंटेनर होना चाहिए वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, यानी बिल्कुल जो बॉटल है आपकी वो साफ़ होनी चाहिए और कम्प्लीटली ड्राई होनी चाहिए, यानी उसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। तो इस तेल को आप रख सकते हो 1 महीने के लिए और बार बार यूज़ कर सकते हो। बस जब भी हम बच्चे को ये तेल लगाएं, हमें हल्का सा इसको गुनगुना करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, लेकिन हल्का सा गर्म करके फिर हम यूज़ करेंगे तो इसका इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और इसको हम एयर टाइट कंटेनर में इस तरह लॉक करके रख सकते हैं। तो ये हमारा सरसों का तेल तैयार है। ये जो सरसों का तेल बनके तैयार हुआ है वो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कि आपको कैसे अप्लाई करना है। बच्चों के हथेली में लगाइए, चेस्ट में, बैक में लगाइए, पैर के तलुए में लगाइए और यहाँ फ्रंट पोर्शन में लगाइए। उसके बाद बच्चे को अच्छे से कवर करके आपको उसको सुला देना है। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी हो रखी है तो आप दिन में 2-3 बार ये ऑयल लगा सकते हो, यानी आप सुबह के टाइम पे, दोपहर के टाइम पे और रात में लगा सकते हो। जब ये आप ऑयल लगाते हो तो बच्चे को नहलाना नहीं है या ठंडे उसमें नहीं ले जाना है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और अगर आप ये होम रेमेडी अप्लाई करते हो बेबी के साथ तो आप देखोगे कि 1-2 दिन में ही बच्चे को रिलीफ मिलेगा कफ और कोल्ड से। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। बाय बाय।